अस्सलाम वालेकुम। आप लोग हैरान होंगे कि ना कोई डिश है ना किचन है, आज कुकिंग नहीं है। आज मैं आप लोगों को अपने साथ स्कूल लेके जा रही हूँ, तो आप लोग चले आज मेरे स्कूल जहाँ मैं काम कर रही हूँ एक जमाने से। आज हम लोगों की जूम मीटिंग है पेरेंट्स के साथ, जहाँ हम ओरिएंटेशन करेंगे ई लर्निंग का। ये पूरा टर्म ई लर्निंग पे चलेगा। चले भाई, फुल तैयारी करनी है, बहुत सख्त गर्मी है बाहर। ठीक है, चाबी ले ली है, लैपटॉप ले लिया है, ऑल सेट, लेट्स गो टुगेदर। ये हमारे स्कूल का कॉरिडोर है, अब मैं आपको अपनी प्रिंसिपल के रूम में लेके जाती हूँ। ये मेरी सुपरवाइजर है मिसेस प्रीति एंड अ वेरी वेरी ओल्ड कॉलीग। That's very true. What is this about? It's a vlog. Oh, so you should take it. Yes, I've been working with Tina for many, many years. I must say, excellent cook, excellent teacher, excellent in every way. Wow, thank you. Thank you so much. My pleasure. Thank you, Baba. My principal is here. Good morning. Farah, my principal. Hi, good morning. And she has also taught my son way back. Yeah. And Seema has taught me a lot when I was there in 93. So we share old memories. Very old memories. So how has the COVID lockdown treated you? COVID lockdown has treated me as well as it's treated the others. By the grace of God, everyone is in good health, and I think that's most important. Exactly. Yeah. Most important. Thank you so much. Sorry to take your time. Okay. This is for my vlog. Okay. ये हमारे स्कूल के प्यून है चौकी, और ये भी मेरे साथ जमाने से 87 से। हाँ, ये 87 से, मैं तो खैर उससे भी पहले ही। ये देखिए हमारे बच्चों ने कितने अच्छे वॉल क्रिएशंस किए हैं। कौन सी है ये? ये देखिए हमारे स्कूल की केजी क्लास है। ये रिजवाना है, ये मेरी बहुत पुरानी कोलीग है, इनके भी बच्चों को मैंने पढ़ाया हुआ है। अब मेरे ग्रैंडचिल्ड्रन भी सेम स्कूल में आए। देखें हाउ द सर्कल ऑफ लाइफ इज गोइंग ऑन। ये देखिए कितने अच्छे अच्छे ये इन लोगों ने वॉल क्रिएशंस किए हैं, ये हमारे सब टीचर्स के कारनामे हैं। एंड रिजवाना इज वेरी वेरी क्रिएटिव। हम लोग जब फंसते हैं कोई आइडिया के लिए तो रिजवाना के पास आते हैं। Hi, good morning. This is Shika, our supervisor for the primary section. Good morning. How are you, Seema? Alhamdulillah, I'm good. Tell us your experience in the COVID lockdown. As you can see, we are all prepared for the new academic year to welcome our students. So as per the instructions given by the ministry, we will welcome them soon. And you can just go around and you can check the arrangement. At the moment, orientation is going on. So all my teachers are in their classrooms. Thank you so much. Thank you so much. Rizwana, you can come to the class. You have already seen this class. You can see this class.
my KG one, and at the moment orientation is going on. There is orientation going on here, KG one, and must be attended regularly by each one of you to ensure the progress of your child. Half an hour break will be given to your child, okay? So please make sure he has his healthy breakfast and drink adequate amount of water. First two pages of the diary must be filled accurately. This is how we have planned. Let me update you on the books also, and these lines have been made for them to understand what is which is their area. All copy books and textbooks. As you can see, we have made red lines all over, and these red lines are basically made for students to know that this is your area and you need to stay in this area. So we are basically all prepared to welcome our new lot. As per the schedule given them by the masters. Yeah, these are a few charts just to make the classroom colorful and informative for the new lot. Since your child only coming, the teachers have put in a lot of hard work in assembling all these things onto the board. Yes, okay. So you need to come and drop the books in the school. Okay, Lissima, thank you so much. Thank you so much. Thank you. Drop the books. This is the same family. I'm a very, very old colleague. She's taught my kids. I've got a daughter. Yeah, definitely. Her husband used to work together. Exactly. She's our HOD for the economics department. And I love her dishes. Oh, yeah. So sweet. And I made the cheesecake. ये हनी मैम है, ये हमारे स्कूल की पूरी लाइब्रेरी की इंचार्ज है। इनके भी बच्चों को मैंने पढ़ाया है और अब माशाल्लाह सब शादीशुदा है। हम दोनों की बहुत पुरानी दोस्ती है। एक्चुअली इब्ने सीना के तो इट्स बिकम अ फैमिली फॉर अस। और ये बहुत अच्छी टीचर है और बहुत मिलनसार और एक्सपर्ट कुकिंग में। अरे थैंक यू सो मच, थैंक यू। चले अब हम लोग जा रहे हैं बॉयज ब्लॉक में। यहाँ मैं आपको मिलाती हूँ मेरी सबसे पुरानी और अजीज फ्रेंड से, एंड आई एम श्योर ऑल द चिल्ड्रन हु आर इब्ने सीनियंस नो हु आई एम टॉकिंग अबाउट। एनी गेसेस? एक मिनट आ जाओ ना। ये भी बहुत पुरानी दोस्त और कुलीग है, वाजिदा। अस्सलाम वालेकुम। इनके भी बेटे को मैंने पढ़ाया और इन्होंने मेरे बेटे को पढ़ाया। ये हमारी मैथ्स की एचओडी है और इनके कंधों पे, नाजुक कंधों पे ओ लेवल और ए लेवल का रिजल्ट डिपेंड करता है। She is Amal, our Arabic teacher and HOD. Wonderful person. Come. Selma, हमारी Islamic HOD. We have all nationalities. She is Pakistani, she is Egyptian, and she is Indian. There,
Sudan, Jasmine from Assam. So we have a whole bundle of roses. For my blog. Oh. For you, I mean, she's a YouTuber. ये हमारा बॉयज ब्लॉक है, हर जगह सोशल डिस्टेंसिंग के एरोज बने हुए हैं जमीन पे भी। अब आ गई वो हस्ती जिनसे मैं आप लोगों को मिलाने वाली हूँ। ये हैं जो लोग नहीं जानते हैं, मिसेस जबीन हुसैन, द बाबा ऑफ मैथ्स। ये जिसके लिए भी कर रहे हैं आप देखें तो सही कुछ बताएं आपको मेरे से क्या दुश्मनी है। ये मेरा ब्लॉग है भाई, भाई अपने आप को क्या बताऊँ। इनसे ऐसी दोस्ती है कि जो दुश्मनी दोस्ती दोनों साथ में है, पर अगर ऐसी दोस्त हो तो और ये अल्लाह मियां से कुछ नहीं मांग सकते आप। बस देख लें आप लोग, कभी गुरूर नहीं किया मैंने, है ना, कभी नहीं। शी इज अ वेरी वेरी डियर फ्रेंड, मेरे बच्चों की मदर और अब मेरे ग्रैंडसन की भी पर्सनल मदर बन गई है। All the best. She has wonderful children and I've taught same, both of them. She's taught both my kids. It is like, so if I scratch your back, you scratch mine. ये मिसाली दोस्ती है, ये मिसाली दोस्ती है, ये इंडिया पाकिस्तान की दोस्ती है। शिल्पा शिल्पा कम फास्ट, माय दिस थिंग इज नॉट ओपनिंग, जल्दी जा। क्या ये इसी तरह बात करती हैं कि दिस इज नॉट ओपनिंग, दैट्स नॉट गोइंग ऑन, क्योंकि ये और मैं मॉडर्न क्या बोलते हैं, ये ई लर्निंग की स्ट्रगल्स में हम लोग फंस गए हैं। ओल्ड कन्वेंशनल टीचर्स वर्किंग इन दिस न्यू ई लर्निंग एटमोस्फियर, इट इज अ प्रीटी हार्ड टास्क फॉर अस, बट स्टिल वी आर ओल्डीज एंड गोल्डीज एंड ऑलवेज विलिंग टू लर्न, है ना। दैट वाज सो स्वीट रियली सीमा, तेरी दोस्ती ऐसी है कि जिसको मैं कभी, ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे। अच्छा, और दूसरा ये है कि ये मैं ज़रूर बोलना चाहूँगी कि एक ज़माना था कि अगर ये मेरे साथ नहीं खड़ी होती मुझे बहुत मुश्किल होती। ये एक ऐसी दोस्ती जो ये बस ऐसे ही थोड़ा इमोशनल हो जाती है, मेरे साथ अक्सर ये प्रॉब्लम होती है इनकी और मेरी, बट आई कुड नेवर डू एनीथिंग विदाउट हर प्रेजेंस। वी बोथ हैव टू लीन ऑन ईच अदर फॉर इमोशनल सपोर्ट, फॉर एवरीथिंग। इसने बहुत बोर तो नहीं कर दिया आप लोगों को इमोशनल? ये बहुत लतीफे लतीफे भी कहती हैं। चुप रहे सुना आपने, चुप रहे। मिसेस श्रीजा अ पीटी टीचर, वेरी डेडिकेटेड, थॉरली इन्वॉल्वड इन द स्पोर्ट्स डे। यस श्रीजा, वांट टू से समथिंग, आई वॉच हर सन, ही राइट्स अमेजिंग स्टोरीज, आर्टिकल्स ब्यूटीफुल। या ऑफ कोर्स, ही वाज टॉटिंग इन ग्रेड 6 and really just blessed to get a teacher like this. So sweet. So, and still the wonderful thing is still he writes and sends to her and still she corrects his quotes. So definitely I'm thankful. Thank you so much. Thank you ma'am. This is Mrs. Joseph. All Miss Indians know her. They have worked with her for maths. She is our senior supervisor and an amazing friend. Yes, Mrs. Joseph. Yes, this is very true whatever Seema is saying. We have a long, I have a long association with Seema and even Seena, 40 years of long association. Thank you, Mrs. Joseph. अब मैं जा रही हूँ अपनी क्लास में। ये हमारे गर्ल्स ब्लॉक की बिल्डिंग है और ये मैं आपको बताऊँ आपस की बात है, यहाँ पर मैंने 30 प्लस ईयर्स गुजारे हैं, सो इट्स लाइक होम फॉर मी। ये तैयबा हैं, मेरी जो वीडियो ले रही हैं, मेरी कॉलीग हैं और इस्लामिक पढ़ाती हैं एंड अ वेरी वेरी स्वीट पर्सन। थैंक यू। चलें भाई आए आप लोग, 6 महीने बाद मैं आ रही हूँ इस क्लास में।
which was my home. डेस्क वगैरह सब अरेंज हुए हुए हैं सोशल डिस्टेंसिंग के हिसाब से, मगर बच्चे नहीं आएंगे, टोटली ई लर्निंग माहौल है. तो अब मेरी एक मीटिंग है जूम पे जिसमें मैं पेरेंट्स के साथ ओरिएंटेशन करूँगी. तो मैं लगाती हूँ अपना लैपटॉप वगैरह, तैयारी करती हूँ जूम मीटिंग की, फिर मैं आपसे मिलती हूँ छोटे से ब्रेक के बाद. लैपटॉप सब तैयार है, सेट है. पहले मैं आपको रेसिपी के इंग्रेडिएंट्स दिखाती थी, आज मैं आपको ई लर्निंग के इंग्रेडिएंट्स दिखा रही हूँ. जो वाइटल इंग्रेडिएंट है वो है हमारा लैपटॉप. फॉर पीपल लाइक मी माय रीडिंग ग्लासेस. एंड नाउ आई स्टार्ट विद द जूम ओरिएंटेशन. ये फर्स्ट स्टेप है, पेरेंट्स और बच्चों से हमारी कम्युनिकेशन होगी लाइव. तो अभी थोड़ी देर में मैं पेरेंट्स के साथ लाइव बात करूँगी. Assalamu alaikum, a very good morning. I can see a few parents, not many, but I think quite a few are joining us. There is a slight delay in our internet connection, but we are working on it. I can see four lovely faces. Yeah, yes, some more are joining in. अगर मेरी वीडियोस आपको पसंद आए तो ये रेड सब्सक्राइब का बटन दबाना ही दबाना है, फिर बेल का आइकन दबाएं और ऑल का ऑप्शन क्लिक करें ताकि इधर मेरी रेसिपी आए और आप फौरन प्यार मोहब्बत से अपने घर वालों को खिलाएं और फिर मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं. अल्लाह हाफिज, मसलामा.